ये हमारा मशीन मॉडल CK640 स्लांट विद लाइव टूल है, जिसमें हमने स्पेसर प्रोडक्ट का सेटअप किया है, जिसका साइकिल टाइम 26 सेकंड्स। अब टूल्स जॉब कंपोनेंट पर वर्क करते हैं। हर एक टूल्स की सभी डिटेल्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ऐसे ही सपोर्ट के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।